बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको मेयोनीज बनाना बता रही हूँ। मेयोनीज बच्चे बहुत ही पसंद करते हैं, ब्रेड के साथ में या बर्गर के साथ या किसी भी चीज़ के साथ में या पकौड़ी वगैरह के साथ में भी बहुत अच्छा लगता है। और ये कई तरह से बनता है, एक तो क्रीम से बनता है, एक दूध से भी बनता है और इसके इंग्रेडिएंट्स भी कई तरह के होते हैं। और ये एग से भी बनता है। मैं आपको एगलेस मेयोनीज बनाना बता रही हूँ। तो आइए देखते हैं इसमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है। ये मैंने दूध लिया है और ये वेजिटेबल रिफाइंड ऑयल है, विनेगर है, चीनी है पिसी हुई और नमक, काली मिर्च और ये पीली सरसों जो होती है उसको लिया मैंने। मेरे पास पिसी नहीं थी, आप पिसी है आपके पास तो पिसी भी ले सकते हैं। और अगर आप लहसुन पसंद करते हैं तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। तो ये जो हमने रिफाइंड ऑयल और दूध लिया है ये हमारा एकदम चिल्ड होना चाहिए। मैंने एकदम ये चिल्ड लिया है। ये देखिए मैंने फ्रिज में रखा था तो थोड़ा सा थिक भी लग रहा है। तो हम इसमें दूध डाल देंगे और ये सारी चीजें डाल देंगे, रिफाइंड ऑयल और चीनी, नमक, काली मिर्च और पीली वाली सरसों। अब इसको हम चर्न कर लेते हैं। तो चर्न करते समय हमको इसको ध्यान रखना है कि थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे हम चर्न करेंगे, एकदम से डायरेक्ट नहीं करना है। और इसको हम खोल खोल के देखते रहेंगे, क्योंकि हम ये बनाते हैं हैंड ब्लेंडर से तो ये दिखता रहता है। अगर हम मिक्सी में बनाएंगे तो इसको हम खोल खोल के थोड़ी थोड़ी देर पे देखते रहेंगे। तो जब तक ये गाढ़ी नहीं हो जाती है तो इसको हम ऐसे खोल खोल के देखते रहेंगे। और अगर ये गाढ़ी नहीं हो रही, थिक नहीं हो रही है, तो हम इसको ऐसे मिक्सी के जार सहित इसको फ्रिज में रख देंगे, आधा घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे। तो और फिर उसके बाद हम इसको चर्न करेंगे तो ये अच्छे से बन जाएगा। अगर बाई चांस ऐसा होता है तो हम इसको फ्रीजर में रख सकते हैं। 2 चम्मच हम इसमें विनेगर डाल देंगे, जिससे इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी और टेस्ट में भी अच्छा लगेगा। इसको फिर से हम चर्न कर लेते हैं। तो ये देखिए मेयोनीज बनकर तैयार है। ये देखिए थिक हो गया है। अगर जाड़े में बना रहे हैं और दिक्कत आ रही है मेयोनीज बनने में तो इसको हम डबल बॉयलर में थोड़ा सा गर्म कर लें, उसके बाद ये अच्छा सा बन जाता है। अब हम इसको ऐसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लेंगे। 15 दिन तक आराम से चल जाता है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।